वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो ये व्लॉग होने वाला है पतिदेव का पति। सो मैं धीरे बोल रही हूँ क्योंकि पतिदेव सामने बगल वाले रूम में है एंड मैं उनको 12 बजे सरप्राइज देने वाली हूँ। है ना, है ना डैडी के साथ फर्स्ट बर्थडे, है ना। सो आप लोग को मैं दिखाऊंगी केक उनका बाद में। सो गाइस, पतिदेव मोबाइल चला रहे हैं रूम में, आरेश को देख रहे हैं। मैं यहाँ पे मैं बोल कर आई हूँ मैं आ रही हूँ 5 मिनट। मैं थोड़ा सा डेकोर कर रही हूँ बस टेबल एंड अभी बज रहे हैं 15 मिनट बचा हुआ है। ये देखो। सो चलो दिखाती हूँ आप लोग को बाद में। हैप्पी बर्थडे टू, देखो इधर, चलो चलो कितना बड़ा है, देखिए कितना बड़ा। हैप्पी बर्थडे। मेन आदमी तो सोया नहीं गिरा, अभी अभी सोया ना। सो फ्रेंड्स, आर्यश यहाँ पे उठ चुका है एंड ये रोने लगता है जब मैं इसके बगल में नहीं रहती हूँ। सो इसको पता चल गया था कि हम लोग नहीं हैं, सो इसलिए ये उठ के बैठ गया था। सो हम लोग लेकर आ गए इसे एंड ये भी अब इंजॉय कर रहा है डैडी का बर्थडे। कैसा लगा? इनको पता ही नहीं था, इनको लगा इस बार केक ही नहीं आया। आर्यश भी उठ गया, नींद आ गया था हमको यार। आर्यश भी उठ गया। सेठ जी ये क्या हो गया इतना रात को? चलो गाइस, पतिदेव का आज है बर्थडे एंड वो मना कर रहे हैं सेलिब्रेट करने से क्योंकि आर्यश का बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है। बट मैं चाहती हूँ कि छोटा सा घर पे एक केक कट जाए आज के दिन। सो देखिए आप लोग, ये रहा मेरा बच्चा, बुखार हुआ है इसको, सोया हुआ है अभी। सो चलिए आप लोग से मैं मिलती हूँ शाम को, छोटा मोटा सेलिब्रेट कर लेंगे। पतिदेव को मैं ये दी प्यारा सा फोटो फ्रेम बड़ा सा। सो आई होप आप लोग को मेरा ये छोटा सा व्लॉग अच्छा लगा हो, बर्थडे व्लॉग पतिदेव का। सो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। बाय बाय, मिलती हूँ आप लोग से मैं नेक्स्ट व्लॉग में।